मुन्ना अपनी नन्ही टांगों से जंगल के रास्तों पर दौड़ रहा था। उसकी नजरें अभी भी उस सुंदर चिड़िया को खोज रही थीं, जिसे उसने कुछ दिन पहले देखा था। ओह, काश मुझे वो चिड़िया फिर से दिख जाए, उसने मन ही मन सोचा। मुन्ना धीरे धीरे चिड़िया की ओर बढ़ा और उसे देखकर मुस्कुराया। चिड़िया ने पहले तो उसे अनदेखा किया, लेकिन मुन्ना की मासूमियत देखकर वह थोड़ी सहज हो गई। तुम्हारे पंख कितने सुंदर हैं, मुन्ना ने कहा। मैंने कभी किसी को अपने पंख साफ करने नहीं दिया। चिड़िया ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं तो बस तुम्हारी मदद करना चाहता था। मुन्ना ने जवाब दिया। दोनों हंसते हुए झील के पास बैठ गए। चिड़िया ने घबराकर उड़ने की कोशिश की, लेकिन उसके पंख फिर से गंदे हो गए थे। मुन्ना ने तुरंत स्थिति को समझते हुए चिड़िया को सांत्वना दी।